ये वैगनार में ब्रेक का काम हो रहा है, बाकी सर्विस हो रही है। टेल लाइट वगैरह टूटी हुई है, ये भी चेंज होगी। आगे इसके व्हील बेयरिंग में साउंड थी। व्हील बेयरिंग की साउंड आप ऐसे पहचान सकते हैं, जितनी स्पीड में गाड़ी चलेगी एक हमिंग साउंड और ज़्यादा तेज़ होती रहेगी, गूंजने टाइप की साउंड आएगी, और जैसे स्पीड बढ़ाएंगे और तेज़ होती रहेगी। उस चीज़ से आप पहचान सकते हैं कि आपका कोई टायर का बेयरिंग ख़राब है। ज़्यादातर ये बारिश का सीज़न चल रहा है तो पानी वगैरह जाने से बेयरिंग ख़राब हो जाता है। ऑयल की लीकेज थी ऊपर, ऑयल कैप वगैरह की, ये इसका बेयरिंग है एक और, ये भी चेंज होगा। तो इसमें ब्रेक का काम हो रहा है, बेयरिंग का काम हो रहा है, और ब्रेक का पीछे का ये ब्रेक शू चेंज हो रहा है। बारिश में मैं आपको बता दूं कि ज़्यादा अगर गाड़ी आपकी पानी में निकली है तो आप हैंड ब्रेक पर लगा के गाड़ी 2-3 दिन ना खड़ी करें, ब्रेक चिपक जाते हैं पीछे के, तो उसको गियर में गाड़ी खड़ी कर सकते हैं। ये इसकी कैप है, ये चेंज कर दी, अभी ये सफाई होगी, अभी डीजल डाल के छोड़ रखा है, जिससे ये फूल जाए उसके बाद साफ़